हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। तो कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं खांसी के ऊपर। खांसी दो तरह की होती है, एक तरल जिसमें बलगम निकलता है और दूसरी होती है कठिन या सूखी खांसी जिसमें बलगम नहीं निकलता। अब बात करें खांसी है क्या, तो खांसी किसी दूसरी बीमारी के कारण होता है या फिर किसी बीमारी का यह लक्षण होता है, और या तो फिर सर्दी जुकाम की दवाओं को अत्यधिक काफ़ी दिनों तक सेवन करने से भी हमें खांसी हो जाती है। इसकी बात करें घरेलू उपचार की, तो हमें गर्म पानी पीना चाहिए, गर्म दूध पिएं, कमजोरी आने पर सोरवा का सूप दें। रात में सोते समय शहद के साथ अदरक का रस लेने से पुरानी खांसी में बहुत अच्छा लाभ होता है। यदि व्यक्ति को सर्दी के समय में अगर खांसी है काफ़ी दिनों से, तो में आंवले का मुरब्बा भी बहुत फायदेमंद होता है।